सर ये क्या सुन रहे हैं कि 85,000 वाला पैकेज आपने 68,000 में कर दिया? जी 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 भैया, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। ये देखिए 85,000 वाला पैकेज 68,000 रुपए में कर दिया है। 70 सामान रहेंगे और जो आपकी वीडियो को लाइक और शेयर करके आएगा उसके लिए एक सिलाई मशीन फ्री रहेगी, एक मिक्सर मशीन फ्री रहेगी और 200 किलोमीटर तक का रिटर्न किराया फ्री रहेगा। जैसे डबल बेड हो जाता है बॉक्स वाला बेड, आप डीको माइका किसी में ले सकती। फ्रिज रहेगा, फ्रिज आप LG बल्पुर गोदरेज कोई भी कंपनी का ले सकती। कूलर AC टावर वाला रहेगा। वॉशिंग मशीन रहेगी 7 kg, 7.5 kg, 8 kg, 8.5 kg, 9 kg और इस तरह से पूरा डिनर सेट, बाथरूम सेट, हॉटपॉट सेट, ये किलो करी का पूरा सामान रहेगा। कस्टमर अपनी चॉइस से कोई भी बेड ले सकता है सर। ड्रेसिंग अलमीरा अपनी चॉइस से कोई भी ले सकता है। कबाड़ कस्टमर अपनी चॉइस से कोई भी ले सकता है। फुल स्टॉक है, ये देखिए कस्टमर अपनी चॉइस से कोई भी ले सकता है सर। गारंटी वारंटी होती है सामान पक्का बिल बनाकर देती, 10 साल की गारंटी होगी। एड्रेस हमारा एड्रेस होता है फूलों वाली बगिया, हजरतपुर पिरानपुर रोड, तोपखाना गेट, हस्सान इलेक्ट्रॉनिक एंड फर्नीचर हाउस, रामपुर, उत्तर प्रदेश।